पंजाब एक गुरु नानक साहब की शांति की संकेत की एक धरती है, पवित्र धरती है। इतने सिर्फ तो सिर्फ पंजाबी लोगों के हाथों में किताब होना चाहिए, ज्ञान की गल होना चाहिए। लगता है हथियार रखना गैर कानूनी नहीं है, लेकिन हथियार रख के उसनों गलत वरतों करना गलत है। तुसी हथियार रखो, लाइसेंस लेके रखो, अपना आत्मा रखे लिए रखो, कोई गल नहीं। उसनों तुसी डब विच गल में रखिया यहोजा गाना गा के तुसी उत्साहित करोगे, वो गलत होएगी। इस दुनिया के विच नहीं है तो वो बहुत ही कमाल का गबरू, कमाल का आवाज़ असी खो बैठे। क्यों खोया है वो सोचन की लड़ है। जेकर वो जे वारा गाँव पहले तो ही, जेकर वो बाबा नानक की गुणगान गाँव पहले तो ही, हूँ भी जिंदा हो कितने ना कितने वो हथियार दी या कुछ गाना गा के नफरत दुश्मनी पा। अपने गाने सारे यूट्यूब तो कढ़िया जाए, जिमें मनकृत औलक अपने गाना कढ़िया जाए। सामाजिक जिम्मेदारी दिखाओ, अपना बुद्धि का जो विस्तार दिखाओ दुनिया नू। फोन विच फोन आउन के गाया उन्होंने, जेकर उन्होंने इंसानियत है आज ही वो गाना कढ़ूगा। जेकर तुझी नहीं कढ़ोगे, साढ़े माननीय मुख्यमंत्री है, साढ़े DGP पंजाब है, ADGP साइबर क्राइम भी बैठे ने, वो भी सारा कढ़न गए। चंगे गाना गाओगे लोग सुनते हैं महाराज। पंजाबी भाषा की गुणगान गा के गाओ। तुम कर्नाटक गायक गाते ने, कन्नड़ वे ना मामा, कन्नड़ के कई मुगी अम्मा, कहन दा पावे कन्नड़ ही मेरा माँ बोली है, कन्नड़ ले ही मैं मरांगा। यहोजा गाना गाँव वाले पंजाबी के गायक कट के दसो मैं कोई पै। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਮੁਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਤੋਂ? ਹਥਿਆਰ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ, ਕੋਈ ਗੈਂਗਸਟਰ ਦੀ ਕੋਈ ਧਮਕੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲੋਗੇ, ਗੈਂਗਸਟਰ ਨੂੰ ਗੈਂਗਸਟਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਮਝਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਉਹ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੀ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਉਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਸ੍ਰੀ ਬਰਾੜ ਜੇਲ੍ਹ ਗਏ ਸੀ ਨਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਨਾ, ਚਿਰ ਫਿਰ ਸੇ ਜਾਊਗਾ ਉਹ, ਫਿਰ ਤੋਂ ਜਾਊਗਾ। ਜੇਕਰ ਨਹੀਂ ਸੁਧਰੇਗਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਿਆ ਜਾਊਗਾ ਮਹਾਰਾਜ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਦੀ ਗੌਰਵ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦਿਕਸੀਤ ਸਿੰਘ। ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਏਗਾ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਬਖਸ਼ੇਗੀ ਨਹੀਂ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ਖਸ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਉਸਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਰਵਾਈ ਹੋਏਗੀ। ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹਥਿਆਰ ਨੇ, ਨਜਾਇਜ਼ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹਥਿਆਰ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਗਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਗਰ ਜੇ ਇਹ ਅਸਲੀ ਯੂਜ਼ ਹੋਣਗੇ, ਭੱਦੀ ਸ਼ਬਦਾਵਲੀ ਯੂਜ਼ ਹੋਏਗੀ, ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਐਕਸ਼ਨ ਲਏਗੀ। ਇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪੰਡਿਤ ਰਾਓ ਤਰਨੇਰਵਰ ਜੀ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਅਕਸਰ ਇਹ ਆਵਾਜ਼ ਚੁੱਕਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਥਿਆਰ ਨਾ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਗਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਵੀ ਕਾਫੀ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਗਾਣੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਕਾਫੀ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਥਿਆਰ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਪਰ ਸਿੱਧੂ ਸਾਡੇ ਵਿਚਕਾਰ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗੱਲ ਜੋ ਕਿ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਆਦੇਸ਼ ਨੇ, ਤਾਂ ਚੈਕਿੰਗ ਹੋਏ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਹਥਿਆਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਪੜਚੋਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਕਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੀ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਵੈਸੇ ਸ਼ੌਂਕ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਰੱਖੇ ਨੇ। ਹੋਰ ਬਾਕੀ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ। ਪੰਡਿਤ ਰਾਓ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ। ਰਾਓ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਜੋ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਐਕਸ਼ਨ ਹੈ, ਲਗਾਤਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਅਮਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਖਰਾਬ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਕਈ ਅਜਿਹੇ ਅਨਸਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ? ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਕੇਲ ਕੱਸਣ ਵਾਸਤੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਮਾਨਯੋਗ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਫੈਸਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋਏ ਇੱਕ ਹੁਕਮ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਫ਼ ਅੱਖਰਾਂ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਕਿ ਹਥਿਆਰ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਗਾਣੇ 'ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਇਤਿਹਾਸਿਕ ਹੈ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕਮਾਲ ਦਾ ਹੈ, ਦੂਜੇ ਸੂਬੇ ਲਈ ਵੀ ਇੱਕ ਉਦਾਹਰਣ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਪੰਜਾਬ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੀ ਸੰਕੇਤ ਦੀ ਇੱਕ ਧਰਤੀ ਹੈ, ਪਵਿੱਤਰ ਧਰਤੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਸਿਰਫ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਪੰਜਾਬੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਤਾਬ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਗਿਆਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਪਰ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੰਦੂਕ ਲੈ ਕੇ ਬੰਦੂਕ ਗਾਣਾ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ 'ਤੇ ਨੱਥ ਪਾਉਣ ਲਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਨੋਟਿਸ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਾਰਜ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰ ਸੀਗਾ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ
मैं स्वागत करता है। सर किवें देखते हो तुसी जिवें मैं शुरुआत दे विच कहा सिद्धू दे गाणियां दा काफी विरोध कीता, उन्हां दे माता कहिंदे सी सिद्धू दे वी कि हुण राव जी दिखदे नहीं, पर इस दे विच तुसी गाणियां दा विरोध करदे रहे तां की लगदा है हुण फिर मुख्यमंत्री पंजाब दा देश है, जे गाणियां दे विच कोई हथियार किसी भी तरह की कोई चीज़ होंदी है तां उहनूं बख्शा नहीं जाएगा, तुसी किवें देखदे हो इस चीज़ नूं सारी नूं? तुसी भी बोर्ड लैके थां थां ते प्रचार करदे हो तां इह वाकई पंजाब दी अमन शांति दे खिलाफ है जिहड़े हथियार रखदे ने? बिल्कुल, मैनू लगता है हथियार रखना गैरकानूनी नहीं है, लेकिन हथियार नू रख के उसनों गलत वरतों करना गलत है, उसनों पब्लिक थाते दिखाना गलत है, उस हथियार नू उत्साहित करके गाना गलत है। इस दी गल हो रहा है महाराज, तुसी हथियार रखो, लाइसेंस लेके रखो, अपना आत्मा रखे रख ले रखो, कोई गल नहीं है। उसनों तुसी डब विच गल न रखिया एहोजा गाना गा के तुसी उत्साहित करोगे वो गलत होएगी, इस दे खिलाफ ये कार्रवाई है। देखो सुखदीप सिंह उर्फ सिद्धू मूसेवाला इस दुनिया दे विच नहीं है, वो बहुत ही कमाल दा गबरू, कमाल दा आवाज़ असी खो बैठे हैं। क्यों खोया है वो सोचन दी लोड़ है। जेकर वो जे वारा गाउंदा पहले तो ही, जेकर वो बाबा नानक दी गुणगान गाउंदा पहले तो ही, हुण भी जिंदा होंदा, हुण भी वो जिंदा रहिंदा। कितने ना कितने वो हथियार दी या कुछ गाना गा के नफरत दुश्मनी पा बैठा। मैं चाहुंदा कि आने वाले समय दे कोई भी नौजवान एहोजा नफरत या दुश्मनी ना पाए। ये बाबा नानक दी खेड़ है, इत्थे प्यार हुंदा है महाराज, सिर्फ प्यार मोहब्बत भाईचारा हो सकता है। इसलिए यहोजा कारज करके माननीय मुख्यमंत्री ने नोटिस लाया। मैनू लगता है आने वाले समय दे विच बंदूक दे उत्साहित करने वाले गाना ना कोई लिखणगे, ना कोई रिकॉर्डिंग करनगे, ना कोई गाउणगे, ना कोई चलाउणगे। यूट्यूब ते भी जिन्ने भी गाने ने वो कढ़िया जाऊगा, मैं नहीं छड़ना। सर इस दे विच जिवें तुसी काफ़ी समय तो आवाज चुक रहे हो, जिवें सेंसर बोर्ड वालों परमिशन लैनी होंगी, अगर जो कोई फिल्म रिलीज़ होंगी है खास तौर पर हथियार तो नॉर्मली गल है यूज़ होंगे, तो किवें देखते हो सेंसर बोर्ड इस पर कोई एक्शन लेगा, वो रोकेगा पहला फिल्मों के ये हथियार यूज़ होंगे ने? एक उन्होंने लिखा भी होंगे अपना शराब यूज़ होंगी, उन्होंने लिखा होंगे नशा सेहत लिए हानिकारक होंगे, पर फिर भी दिखाया जाए हथियार हानिकारक ही होंगे भी, अगर जो कोई अगर जो गलत तरीके यूज़ करते फिर भी दिखाए जाते हैं, कि लगता फिर फिल्मों के सौखा होएगा रोकना वड्डी वड्डी बॉलीवुड हॉलीवुड फिल्मां बॉलीवुड पंजाब दी? तुहाडी सवाल बहुत कमाल दा है, बहुत सही सवाल है। देखो महाराज, फिल्म दी गल वक्री है, क्योंकि फिल्म दी एक स्टोरी चलती है 2 घंटे दी, उहदे विच लाजमी तौर ते बंदूक दी वरतों होवे, फाइटिंग दी वरतों हुंदी है जो स्टोरी नूं चलाउण लई। पर गाने 2 मिनट दे विच मैनूं किथे नहीं कोई लॉजिक नहीं है। सेंसर बोर्ड एहोजा गाना पास इसलिए करते हैं क्योंकि वीडियो गाने पास करने लिए उन्होंने लिए कोई गाइडेंस नहीं है, सिर्फ फिल्म नू पास कराने लिए उन्होंने को गाइडेंस है, उसके तहत वो फिल्म पास कर देने। मैंने एक RTA पाया सी, RTA दी मैं कॉपी तो दिखा देना, सेंसर बोर्ड ऑफ इंडिया नू, उन्होंने मैं RTA के तहत किया है कि साढ़े को वीडियो गाने नू पास करने के लिए इस वक्री गाइडेंस है ही नहीं है, फिल्म दी गाइडेंस नू असी इस्तेमाल करके वीडियो गाना पास कर देने। आने वाले समय दे उन्होंने कहा मैंने कि तुसी जेकर तुहाडे कोल गाइडेंस नहीं है वीडियो दे गाना पास करने दे, किवें पास करदे पए हो, कौन करदे ने? उत्थे दे क्लर्क पास करदे है महाराज, उत्थे दे क्लर्क जेहड़े बैठे ने वो पास कर रहे ने, मेरे RTA दे दर्ज है। मैं अगले इंटरव्यू च तुहानू सारे डिटेल दे देना। ये आने वाले समय दे विच हुण इहोजा लैटर सरकार तो जाणगे वो सेंसर बोर्ड सख्त होंगे, कोई भी गाना जिथे बंदूक की वरतों होवे दिखाई देंदे होवे या शराब नू ड्रग्स नू दिखाई देंदे वो पास नहीं करेंगे, जे पास करेंगे वो फस जाएंगे, वो हुण रिकॉर्डिंग भी नहीं होंगे, पास होने की बहुत दूर की गल है जी। इस दे विच मुख्यमंत्री पंजाबी भी कहते हैं कोई भद्दी शब्दावली किसी भी तरह की कि किसी धर्म के लिए कोई किस वरतदा है तो कार्रवाई उचे तौर पर होगी, भावें परचा कटना पवे ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨੀ ਪਵੇ ਤਾਂ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ। ਜਿੰਨੇ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਹਥਿਆਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਨੇ 3 ਮਹੀਨੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ
दिता जाए बाकियों तो वापस लेते जाने कि देखते दे? हाँ ये बहुत सलाहन योग हैगा बहुत सारे पॉइंट्स ने ये सारे पॉइंट मैं सहमत हाँ खास तौर पर उत्साहित करने वाले स्टेटमेंट होवे धर्म के इस्तेमाल करके यहोजा शब्दावली का विस्तार करना गलत है हथियार शब्द पब्लिक तौर पर दिखाना जनतक पद्धर से सैलीब्रेटी फायरिंग असं कहते शादी के धार्मिक स्थान पर सैलीब्रेटी फायरिंग करते हैं वो भी बंद हो जा हो जाएंगे अचानक हर थां से चेकिंग भी होने वाली है जेकर कोई फड़े जाते हैं उन्होंने खिलाफ एफ आई आर दर्ज होगी ये ऐतिहासिक है ये कमाल दा है कल मैं कर्नाटक तो मैंने बहुत सारे फोन आए ने पत्रकार तो वर्गे मशहूर पत्रकार मैंने फोन करके पूछा कि यार पंजाब कमाल दा कम करता है पंजाब सरकार ये असं सोच भी नहीं सकते वो कर देंगे ने मैं कहा पंजाब दी दूरदृष्टि बहुत है पंजाबी लोगों की दूरदृष्टि है ये दुनिया के लिए उदाहरण है इसलिए माननीय मुख्यमंत्री की जी वो फैसला है ये फैसला ऐतिहासिक है वो क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री खुद एक कलाकार है महाराज कला की है कलाकारी की है बहुत बढ़िया ढंग जानते नहीं हो उन्होंने सारे कंड गाने कट के देखो तुझे बहुत गाना गाए नहीं हो सारे गाना कट के देखो एक गाने दे विच भी ना शराब ना हथियार ना ही कोई अश्लील दी गाने गाए नहीं हो बहुत बढ़िया गाना गाना है वो हीरा है वो मुख्यमंत्री बने ने बट है तो कलाकार वो कलाकार नो उत्साहित कर देने रंगला पंजाब बनाने का सपना देख देने रंगला पंजाब किवें बनूगा रंगला पंजाब तद ही बनूगा जब तुसी पंजाब पंजाब ये उत्सत गाना हर थाते वजे ना कि शराब हथियारी गाने इसलिए माननीय मुख्यमंत्री का सलागन करने की लोड़ है कल भी मैं टीवी पर देख रहा सीगा सारे दे सारे सारी पार्टी वाले सपोर्ट कर देते ने हर तरह से वाहवा होया है इन्होंने किवें तुसी लागू करोगे ये महत्वपूर्ण है रिकॉर्डिंग करने वाले रिकॉर्डिंग कंपनी नु चेक करना पौगा योजा गाने लिखण वाले तो एफ आई आर दर्ज होना चाहिए जेडे गाना गा चुके ने महाराज यूट्यूब से गाने ने वो सारे गाना कड़िया जाऊगा सरकार कड़िया जाऊगा बिनती है जेडे गायक ने वो अपना जिम्मेदारी दिखाए खुद सामाजिक जिम्मेदारी अपना गाने सारे यूट्यूब तो कढ़िया जावे जिमें मनकृत औलख अपने गाना कढ़िया जावे सामाजिक जिम्मेदारी दिखाओ अपना बुद्धि का जो विस्तार दिखाओ दुनिया नू फोन विच फोन आउन के गाया उन्होंने जेकर उन्होंने इंसानियत है आज ही वो गाना कढ़ूगा जेकर उन इंसानियत वो गाना कढ़ूगा कि 17 टप गया 18 टप गया मुंडा बदनाम हो गया ये गलत गाना है महाराज वो इंसानियत दिखाओ सामाजिक जिम्मेदारी दिखाओ अपना गाना कड्डो अमृतमान जी अपना गाना कड्डो दिलप्रीत दिलो जी अपना गाना यूट्यूब पे कड्डो सामाजिक जिम्मेदारी दिखाओ अपना बच्चे भी देखेंगे समाज भी देखेगी जेकर तुझी नहीं कड्डोगे साढ़े माननीय मुख्यमंत्री है साढ़े DGP पंजाब है ADGP साइबर क्राइम भी बैठे ने वो भी सारा कड्डनगे बेहतर होगी तुसी खुद कड्डो सारे गायक ने मैं बेनती करता है जे नहीं कड़नगे 18 जनवरी 2023 नो मेरा कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट केस है माननीय हाईकोर्ट दे विच इन्हां दे खिलाफ मैं सबूत नाल जावांगा इन्हां दे खिलाफ सम्मन जारी होएगी बेहतर होएगी अपना गाना यूट्यूब तो कड्डो सफाई करो जी वड्डी गल एक कह रहे ने राव साहब के इन्हां वल्लों कोर्ट दे विच जाया जाएगा तो सम्मन आ सकते ने 2023 दे विच 18 जनवरी नू इस दे विच की लगता जिवें तुसी गाने दे कह रहे हटाए जाण गाने जे ना हटाए जाण यूट्यूब ते आपां आम तौर ते देखदे आ यूट्यूब हर एक नूं परमिशन दिंदा गाइडलाइनस जिहड़ियां यूट्यूब दे वो फॉलो करके तो अगर जे कोई हथियार दिखाना चाहुंदा कोई लड़ाई दिखाना चाहुंदा तो आम तौर ते हुण देख ही रहे हां किन्ने अजिहे लोक ने जिहड़े गाने गा गा के पा रहे ने खुद तों ही अपने यूट्यूब चैनल बनाए हुए ने उहनां ते किवें नकेल कसी जाएगी की लगदा उहनां नूं फिर परमिशन देनी पएगी जां यूट्यूब देख जाएगी गाइडलाइन होएगी सरकार यूट्यूब नूं कुछ कहेगा पर उस दे हिसाब नाल अगे चलणगे वी उह गाने नहीं उस ते पा सकणगे हाँ ये सवाल सही है सब तो पहला सामाजिक जिम्मेदारी है खुद ये खुद अपना गाना हटाउन के जेकर तुसी एहोजा थाते सरकारी जमीन है इत्थे तुसी कर बनाओगे पहले सरकार कहंदा है कि तुसी कर हटाओ ये साड़ी सरकार दी गैरकानूनी कर हटाओ समझदार बंदा हटा दिंदा है जे नहीं हटाउनगे MCDA वाला के उठा देंदे ने वो चक देंदे ने ये डाल देंदे ने है ना यही इन्हां दे नाल होएगी जिन्हें भी गलत गाना गा के इन्होंने यूट्यूब पे चढ़ाया ये सारे गाने मिटाया जाऊगा देखोगे तुसी मैं पहले दिन तो कह रहा है यहोजा गाने नू यूट्यूब तो हटाया जाऊगा हुन समझदारी है
खुद गायक अपना गाना हटाओ, समझदारी दिखाओ, दुनिया नू एक पाठ होएगी। उदे विच बहुत सारे गायक ने, मैं नाम ले सकता है, पर वो समझदार ने समझ जाएंगे। इस दे विच कई सिंगर ये भी कहेंगे असी गाना बंद कर देंगे, फिर हथियार बंद हो जाएंगे, बॉर्डर तो पारों आने सप्लाई बंद हो जाएगी, नशा बंद हो जाएगा, ये फिर गीतकार कहते हैं कि असी नहीं गाते, फिर आना बंद हो जाएगा, अगर जो कोई लिख रहा असी नहीं लिखते फिर बंद हो जाएगा। क्यों नहीं होएगा महाराज, जिथे तुसी सिद्धू मूसेवाले दी वार तुसी सुनिया कुछ दिन तो पहला, दुनिया सुन लिया, 10 मिलियन तो वध लोग सुनिया लोगों ने। जेकर तुसी कल पंजाबी दी गल करोगे, पंजाबी उड़ा एड़ा गाओगे, सिद्धू दा ब्रांड सी फिर पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री दा, ओ तां चल गई नहीं जा, हुन भी सरताज साहब गा रहे ने, दुनिया सुनती है, 10 लाख तो वध लोग सुनदे ने उन्हां नू, गुरदास मान साहब दी गाना लोग सुनदे ने, दुनिया भर दे लोग चंगे गाना गाओगे लोग सुनदे महाराज, पंजाबी भाषा की गुणगान गा के गाओ। तुसी कर्नाटक विच गायक गाउंदे ने कन्नड़ वे ना मामा, कन्नड़ के कई मुगी अम्मा कहन दा पावे, कन्नड़ ही मेरा माँ बोली है, कन्नड़ ले ही मैं मरांगा, इहो जिहा गाना गाउन वाले पंजाबी दे गायक कढ़ के दसो मैनू कोई गायक। तुसी हुण जिवें इस दे विच गाने दी गल कर रहे हो, हथियार दी वी गल है कि ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਸੁਰੱਖਿਆ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਜੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਚਾਹੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਵੀ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਗਾਰਡ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਹਥਿਆਰ ਵੀ ਕਈਆਂ ਦੇ ਘਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਮੋਹਾਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਆਂਢ ਗੁਆਂਢ ਦੇ? ਹਥਿਆਰ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ, ਕੋਈ ਗੈਂਗਸਟਰ ਦੀ ਕੋਈ ਧਮਕੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਚੱਲੋਗੇ, ਗੈਂਗਸਟਰ ਨੂੰ, ਗੈਂਗਸਟਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਮਝਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਉਹ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੀ ਗੁਣਗਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਉਹ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਉਹ ਸਮਝਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ? ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿੰਨੇ ਦੀ ਪੋਸਟ ਤੁਸੀਂ ਪੜੋਗੇ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਫਤਿਹ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਵੀ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਵੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਉਹ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵੀ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ, ਅੰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਤਿਹ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਬੀਚ ਵਿੱਚ ਉਹ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਉਧਾਰ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਸੁਧਾਰਨ ਦੀ, ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ, ਕਾਨੂੰਨ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਹਥਿਆਰ ਰੱਖਦੇ? ਮੈਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਲੋਕ ਜੇਕਰ ਉਹ ਸਮਾਜ ਵਿਰੋਧੀ ਕੰਮ ਕਰੋਗੇ, ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੇ ਰਾਹ 'ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਦੂਰ ਜਾਓਗੇ, ਕੁਛ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸ਼ਕਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਟਾਉਣ ਲਈ, ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਿਹਾ। ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਛੱਡੋ ਕਿ ਦੂਰ ਜਾਓਗੇ, ਕੁਛ ਸ਼ਕਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਸਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਗੈਂਗਸਟਰ ਦਾ ਨਾਂ ਦਿਓ, ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਰੋਗ, ਕੋਈ ਰੋਗ, ਸਰੀਰਕ ਰੋਗ ਲੱਗੀ, ਕੋਈ ਮਾਨਸਿਕ ਰੋਗ ਲੱਗੀ, ਕੋਈ ਬੱਚੇ ਦੀ ਬਿਮਾਰ ਹੋਏ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਹੋਏ, ਬਿਜ਼ਨਸ ਲਾਸ ਹੋਏ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸ਼ਕਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਸੱਚਾਈ ਦੀ ਰਾਹ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੂਰ ਜਾਓਗੇ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਇੱਕ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਉਤਸਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਬਠਿੰਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਰੋਗੀ ਮਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕੈਂਸਰ ਪੀੜਿਤ ਹੋ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਗਾਣਾ ਗਾਇਆ? ਦੱਸੋ ਮੈਨੂੰ, ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਦੀ ਇੰਨੀ ਵੱਡੀ ਉਤਸਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਰ ਥਾਂ 'ਤੇ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਸਾਰੇ ਰਾਗ ਨੇ, ਕੋਈ ਰਾਗ ਲੈ ਕੇ ਕੋਈ ਗਾਇਕ ਗਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗਾ? ਜੇਕਰ ਗਾਉਣਗੇ ਪਦਮਸ਼੍ਰੀ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲੇਗੀ, ਗ੍ਰੈਨੀ ਅਵਾਰਡ ਮਿਲੇਗੀ, ਇੰਨੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਹੁਕਮ ਹੈ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਗਾਇਕ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰੇਗੀ ਚੰਗੇ ਗਾਣਾ ਗਾਉਣ ਲਈ, ਚੰਗੇ ਸੱਭਿਆਚਾਰਕ ਗਾਉਣ ਗਾਉਣ ਲਈ, ਰੰਗਲਾ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾਉਣ ਲਈ, ਰੰਗਲਾ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਸਪਨਾ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਲਈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈ ਸਾਰੇ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਸ਼ਰਾਬੀ ਹਥਿਆਰੀ ਗਾਣੇ ਨੂੰ ਉਤਸ਼ਾਹਿਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਚੰਗੇ ਗਾਣਾ ਗਾਓ। ਸਾਡਾ ਮਕਸਦ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਰੰਗਲਾ ਪੰਜਾਬ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਤਹਿਤ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਦਿਓ, ਆਪਣਾ ਗਾਣਾ ਯੂਟਿਊਬ 'ਤੇ ਕੱਢੋ, ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਗਾਓ। ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਸੀਗੇ ਨਾ, ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਆਯੁਧ ਆਉਣਗੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੁਛ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕੁਛ ਸੁਧਾਰ ਤਾਂ ਕਰੋ ਆਪਦੇ ਕੋਲੋਂ, ਇੱਕ ਸਮਾਜ ਦੀ ਇਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਦਲਾਅ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਕਰੋ, ਕੀ ਪਤਾ ਬਾਕੀ ਬਦਲਾਅ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਪੱਥਰ ਤਾਂ ਉਛਾਲੋ ਇੱਕ ਵਾਰੀ, ਤਾਂ ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਉਹ ਪੱਥਰ ਉਛਾਲਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਸੁਧਾਰ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਸ਼ਮਣੀਆਂ ਨੇ, ਕਈ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਧਰ ਸਕਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਯੂਟਿਊਬ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਫੋਲੋ ਕਰਨਗੇ? ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਫਿਰ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਣਗੇ। ਨਹੀਂ, ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, DGP ਬੈਠੇ ਨੇ, ਗੌਰਵ ਯਾਦਵ ਜੀ IPS ਕਮਾਲ ਦਾ ਆਫਿਸਰ ਨੇ, ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨਗੇ। ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮਾਲ ਦਾ ਆਫਿਸਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਹਰ ਥਾਂ 'ਤੇ,
एसएसपी देखो नानक साहब बैठे मानसा दे नानक नानक सिंह जी बदलियां हो गया सब उन्होंने वो लगे हुए ने आहूजा ऑफिसर बहुत बड़े संदीप गर्ग होवे साडे बहुत सारे ऑफिसर बैठे ने वो काम करेंगे नत पाउन उन्हां दा काम ही होई है दो दो लाख रुपए तनखा वो इसलिए लेंदे ने ताकि कानून व्यवस्था नु बरकरार रखना कहन दा भाव है जेकर फिर भी नहीं सुधरदे ओ मानुग हाईकोर्ट है 18 जनवरी 2023 नु मैं नहीं छड़ना सारे सबूत पेश करांगा मैं नहीं छड़ना किसी नु यूट्यूब ते खास तौर ते जेड़े गाना चढ़ाए ने वो उतारा जावे नवा गाना रिकॉर्डिंग नहीं हो कि नाम लिखे हुए तुसी जिन्हां दे लगदा भी ये ज्यादा गाना है हथियार यूज कर उन्हां दा नाम दर्ज है उन्हां दा नाम हाईकोर्ट दे विच दर्ज है कौन कौन ने करण औजला बाहर बैठ के वो शराबी गाना गाउंदा है ड्रग्स वाला गाना तड़के उठ के खादे फीम कुड़िए वो गाना हटाओ बंदूक वाला गाना गाउंदे बाहर बैठ के गिप्पी ग्रेवाल हटाओ हथियार टू गाना करने हटाओ उन्हां दा गाना मनकीर तौलक अपना सारे गाना हटाओ जो गैंगस्टर गैंगवाद दी गैंगलैंड दी गाना का करदे ने हटाओ मनकीर तौलक तो अलावा अमृतमान अपना गाना हटाओ रफला दे गाना करदे ने दिलप्रीत दिलो ये इन्नी स्मार्ट मुंडे इन्नी स्मार्ट गबरू चंगे गाना गाउणगे दुनिया तारीफ करेगी हुन ये अपराधी वर्गे अपना गाना हटाउणगे ये बहुत गलत है इसलिए सुधारण की लोड़ है ना सिर्फ ये हुजा गाने गिप्पी ग्रेवाल दी अरदास करां फिल्म भी तुसी देखी होनी है उहदे विच किन्ना मैसेज सी पर की लगता है जो समाज दे विच जिहड़ी चीज हो रही है उही दिखाने की कोशिश कर ए महाराज गिप्पी ग्रेवाल ने अरदास गाना फिल्म बना के या तुसी फिल्म गाना कि कोई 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 एहसास एहसान किया साढ़े ते नहीं ना उन्हों का फर्ज है जेकर कलाकार है तो चंगे फिल्म बनाउंगे चंगे गाना गाउंगे कोई एहसास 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 या कोई साढ़े ते मेहरबानी नहीं किते ने ये तो उन्हों का फर्ज है पर उन्होंने गलत गाना भी गाया उन्होंने वायलपुना गाना भी गाया वो हाईकोर्ट के विच दर्ज है वायलपुना जो देशी शराबी बारे गाना है वो कोर्ट के विच है उन्होंने एक दिन सम्मान होएगी टोटल कितने सिंगर ने मेरे नज़र आठ गायक ने वो आठ गायक के खिलाफ मैं नहीं छड़ना वो सारे सबूत दे नाल मैं हाईकोर्ट दे जमा करांगा चंगा ये होगी अपना गाना यूट्यूब तो कटो मानयोग पंजाब मानयोग मुख्यमंत्री श्री भगवंत सिंह साहब दे नाल जुड़ो उन्हां दे नाल जुड़ के समाज सुधारण दी कम करो नहीं तो कोर्ट है नहीं तो DGP पंजाब है अपना कम करेंगे FIR दर्ज होगी श्री बरार जेल गए से ना तो याद है ना जेरे फिर से जाऊगा वो फिर तो जाऊगा जेकर नहीं सुधरेगा किसी नु नहीं बख्शा जाऊगा महाराज ये साडे पंजाब दी पंजाबीयत दी गौरव दी गल है इदे विच सारे सारे सपोर्ट करनगे पावे गैंगस्टर होए पावे राजनीतिक होए पावे कोई भी होवे सारे सपोर्ट करनगे क्योंकि साडे पंजाब रंगला पंजाब होवे यही सपना है जी जी बहुत शुक्रिया पंडित राव जी साडे नाल सी तां इहनां दा खास तौर ते कहना है कि रंगला पंजाब बनाउणा है पर इस दे विच वड्डे सवाल गीतकारां दे उत्ते चुके ने क्योंकि अगर जे गल कीती जावे जिहड़े हथियारां नूं लै के ज़्यादा गाणा गाउंदे ने नशे नूं लै के तां इह कोर्ट दे विच जाणगे 2023 दे विच 18 जनवरी नूं जे सुधार आया तां ठीक है नहीं तां फिर सम्मन आणगे सम्मन इस करके आणगे उहनां दे जिहड़े गीत ने उहनां दी जिहड़ी शब्दावली है उहनां ने जिहड़े हथियार यूज़ कीते ने उहनां नूं हटाया जावे नहीं तां फिर जिहड़ी है कारवाई कोर्ट करेगा सरकार करेगी फिर ना कहना कि तुहानूं दस्सिया नहीं सी पर इस दे विच बहुत वड्डे सवाल पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री ते भी चुके गए ने कि बहुत अजिहे कलाकार ने जिहड़े अजिहे गीत गाउंदे ने जिहड़े अजिहियां अश्लील वीडियो बनाउंदे ने पर आउण वाले समें दे विच सुधार की हुंदा है क्योंकि मुख्यमंत्री पंजाब दे खास तौर ते उपदेश ने कि जिहड़ा भी अजिहा कलाकार गीत गाउंदा है उहदे उत्ते कारवाई होएगी उसनूं अगर जे हथियार रखे हुए ने किसी ने उहनां दी चैकिंग होएगी 3 महीनों दे विच तां जिन्हां कोल वैसे ही हथियार शौक नूं रखे हुए ने तां उह उहनां दे कोलों वापस लए जाणगे पर इस दे विच पंडित राव धरनेरवर जी ने साडे नाल उन्होंने खास तौर पर यह वड्डा एक बयान अज साडे नाल दे दित्ता कि सम्मन भेजाए जाणगे उन्होंने जो कोर्ट वालों सम्मन आणगे कई अजिहे कलाकार ने इन्हां ने 8 कलाकार कहे ने पर आने वाले समय दे विच किन्ने कलाकारां दे नाम निकलते हैं यह देखना आएगा विचार साडे नाल जो सांझे करो कैमरा सहयोग दे सी जगदीश धन्यवाद।